बहुत गर्मी पड़ती है यहाँ। और ये कौन है ये? ये देखिए माँ बेटे का प्यार, कैसे सर रख के सो रहे हैं एक दूसरे पर। इनका अलग चल रहा है साहब। अरे रुक जाओ भाई। यहाँ अलग माहौल है। तुम भी आ जाओ बेटे। बच्चे माँ को ढूंढते हुए। द्वारपाल रक्षा कर रहा है घर की और अपने बच्चों की। बच्चे धूप सेक रहे हैं, लेकिन माँ को ये कतई पसंद नहीं।